हेलो गाइस, वेलकम टू मैट फॉर फूड। सबसे पहले सब्जियों को इस तरह से बहुत महीन काट लीजिए। मैंने तो चॉपर से कर लिया है। ये देखिए, गोभी, पनीर, गाजर, अदरक लहसुन का पेस्ट ले लीजिए। चाहे आप इस तरह से भी क्रश करके यूज़ कर सकते हैं। अब एक बाउल ले लेते हैं। बाउल में सबसे पहले कद्दूकस किया हुआ पनीर, फिर गोभी, गाजर, थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट। आपके पास सब्जी में अगर पत्ता गोभी है तो आप वो भी डाल सकते हैं, और हरा प्याज हो तो वो तो बहुत बढ़िया होगा। मुझे जितनी मिली मैंने क्रश करके इसमें डाल दिया। अब इसमें 5 चम्मच तक मैदा और 5 चम्मच तक कॉर्नफ्लोर डाल के हाथों से मैश करिए। बस हमें इतना इसमें डालना है मैदा और कॉर्नफ्लोर की ये थोड़ी सी बाइंडिंग हो सके, गोलियां बन सके। बहुत ज़्यादा मैदा डल जाएगा तो हमारी गोलियां हार्ड हो जाएंगी। इसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर दीजिए और अब इसकी गोलियां बना लीजिए। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करते हैं, उसमें हम गोलियां बना बना के डालते हैं। तेल अच्छे से गरम होना चाहिए जिससे गोलियां तुरंत फ्राई होने लगे। ये देखिए, इस तरह से एक एक करके मैंने सारी गोलियां फ्राई कर ली हैं। और जब तक ये गोलियां फ्राई हो रही हैं, हम दूसरी कढ़ाई में तेल गरम कर लेते हैं। इसमें आधा चम्मच अदरक, एक बड़ा चम्मच लहसुन क्रश किया हुआ, या आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। ये हल्का सा कच्चापन इसका दूर हो जाए, फिर प्याज डालते हैं। प्याज डालने के बाद हम टमाटर प्यूरी डालते हैं। अब इसमें शेजवान चटनी 1 चम्मच चिली सॉस, 1 छोटा चम्मच टोमेटो सॉस, 2 बड़े चम्मच सोया सॉस डालते हैं। अब इसमें पानी ऐड कर देते हैं ग्रेवी के लिए। अब एक कटोरी में 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर और आधा कप पानी डालकर इस तरह से पेस्ट बना लेते हैं और ग्रेवी में डाल देते हैं। ग्रेवी हमें तब तक चलाते रहना है जब तक कि ये गाढ़ी ना हो जाए। अब इसमें हम फ्राई किए हुए बॉल डाल देते हैं। बॉल डाल के एक बार चला देते हैं। इसे 5 से 7 मिनट तक हमें पकाना है। इसमें नमक आधा चम्मच डाल दीजिए। नमक हमें कम ही डालना है क्योंकि हमने सारे सॉसेस डाले हैं, तो उस हिसाब से नमक हमें कम डालना है। देखिए, हमारा मंचूरियन रेडी है। मैं इसे काट के दिखाती हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट बना हुआ है। ये ग्रेवी इसकी कितनी सॉफ्ट, कितनी स्मूथ है। ये देखिए कितनी आसानी से कट जा रहा है। आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। थैंक यू।